कुणाल मौर्य। भैया 4 दिन हो गए, सिलेंडर जमा कर गए थे, हमको दे दो जल्दी। हट साला, लाइन में आओ पहले तब मिलेगा। रुको जरा, सबर करो। हट साला, पागल वागल है क्या बे? उधर लाइन में लगने को बोले, खोपड़ी में मरे जा रहे हो। जा उधर लाइन में लग। हट पीछे चल। भाई यहाँ से, साला दिमाग खराब करके रख दिया एकदम से। तेरा तो गेम बजाना पड़ा। तुम 1535 रुपया जमा कर दो, सिलेंडर ले जाओ। विकास तुम भी सिलेंडर ले जा सकते हो। हट साला, कौन सिलेंडर ले जाएगा रे? सारी बात